अबे देखो एक Z9 क्रैश हो गया भाई। बहुत बुरा लगता है यार जब कोई सुपर बाइक क्रैश होता है। इस वार्डन को देखो। अरे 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 अनीस, टर्बो मार रहा है देने में को गाड़ी 25-30 को ऐसा भी इन लोग सबको पावर लेगा। कोई पावर नहीं लेगा, हम आगे से भी भरवाएंगे। 220 अबे 900 लगी रहा। अच्छा अरे क्या हाल चाल? बढ़िया। मार रहा लौटना पूरा। अरे वहाँ कोई गिरा? कहाँ? ये तो क्रैश हो गया भाई। हाँ दिन नहीं खराब है। आई होप ज़्यादा कुछ ना हुआ हो। ज़्यादा तो नहीं हुआ है कुछ। 200 का भरवाए थे तभी। चलो गाइस फिल अप तो हो चुका है, तो स्टार्ट करते हैं आज का लोग यहीं से। सो हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? आई होप सब बढ़िया होंगे। तो आज हमारा मॉर्निंग कुछ अच्छा नहीं गुजरा। हम बढ़ रहे हैं। देखो एक Z9 क्रैश हो गया भाई। बहुत बुरा लगता है यार जब कोई सुपर बाइक क्रैश होता है। तो गाइस आज संडे एंड आज हम जा रहे हैं पतरातू आवर वैली आवर रेस ट्रैक। बहुत दिनों के बाद जा रहे हैं भाई। काफ़ी मज़ा आने वाला है आज। साथ में और भी राइडर्स है और लोग भी ज्वाइन करेंगे। बहुत कोई आगे मिलेंगे। आज का मॉर्निंग भाई देखो बहुत ही मस्त है। एंड आज हम लोग एकदम टाइम पे है, मतलब एकदम सवेरे पे निकले हैं। सो काफ़ी बढ़िया फील हो रहा है। एंड फ्रेश एयर आ रही है, यू नो, फ्रेश एयर। तो फ्रेश एयर यहाँ तो नहीं, अभी और आगे मिलेगा हमें फ्रेश एयर भाई। आज काफ़ी सारे राइडर्स आने वाले हैं, सो स्टे ट्यून्ड। सो गाइस हम लोग यहाँ पर अभी रुक चुके हैं एंड देखो रोड पूरा खाली है। अभी तो कोई आया नहीं है ज़्यादा, तो अभी वेट करते हैं और लोग का आने का। एंड अभी जैसे देखो सब ड्यूक 390 सीरीज और लोग आ रहा है, वेट कर रहे हैं। और लोग आ रहा है तो मिलते हैं। इंद्रजीत आएगा तो देख लेना। अरे देखो सुमित पोदार भैया। हाँ कॉल किया क्या? हाँ आ रहे हो? आ रहा है। जय बढ़ते रहे आते हैं। एक से एक सुपर बाइक है। 900 10 आर। ठीक है ड्यूक बना दिए हैं। देखो भाई कैप्टन भैया कार्बन वाला 100 का रिजॉल्वर है क्या? अरे साला पीछे से सेक्सी दिख रहा था, नंबर प्लेट हटा दिया पूरा। अभी ना पॉकेट मॉन्स्टर लग रहा है भाई। अरे भाई तो साफ सफाई बहुत ज़रूरी है भाई। देखो जहाँ हमें टाइम मिल रहा है वहाँ गाड़ी पहुँच रहे हैं। वैसे पूरा वॉश करके ही निकले थे बट गंदा हो गया था तो फिर से साफ़ करना पड़ रहा है। सुबह को तो बस पानी मारा था मैंने भाई। गाड़ी गंदी हो तो मज़ा ही नहीं आता है, इसीलिए अभी क्लीन कर ले रहे हैं। अभी टाइम है तो अभी वेट कर रहे हैं एडिशन का। तो टोटल अविजर ओहो देखो सेम हेलमेट। अरे बड़े लोग रांची के फुल सेफ्टी गियर्स। हम लोग के पास कहाँ है? ये कुछ है ये नहीं है। ये देखो मोस्ट वांटेड Z900। अरे गुड मॉर्निंग। ओ भाई साउंड देख रहा हूँ, एरो फुल सिस्टम। आज तो तबाही सीन होगा भाई, तबाही। हो ओ भाई इस वार्डन को देखो। अरे अनीस आज व्हीली पे व्हीली, सुपर बाइक्स पे सुपर बाइक्स मिलेगा आज।
200 पंचर हो गया था भाई एक Z900 हंटर वालक भैया का। अरे न्यू ग्लव्स, कंग्रेचुलेशंस। अरे बाप रे, देखो कील निकला है भाई। सो गाइस चलो निकल चुके हैं फुल पावर। एंड देखो भाई हम लोग जो भी जितने भी राइडर्स हैं मोस्टली जो है गियर्स में, सेफ्टी गियर्स में। तो भाई सेफ्टी गियर्स बहुत ज़रूरी है, हेलमेट सबसे ज़रूरी है। हेलमेट के अलावा अगर आप इधर राइड आ रहे हो तो और भी सेफ्टी गियर्स पहना करो, जैसे ग्लव्स हो गए, जैकेट हो गया, गार्ड्स हो गए, ये सब पहना करो। तो ये सब सेफ्टी मेजर्स का ज़रूर से ध्यान रखना। एंड देखो सबको ही है जैकेट में। ओ भाई आज मैंने रेस पैंट्स नहीं पहने यार। सो आज कॉर्नर थोड़ा सा कम ही होगा, ज़्यादा तो नहीं करेंगे। देखो भाई जो नए आते हैं संभल के चलना, क्योंकि भाई जो नए आते हैं वही क्रैश करते हैं। आप लोग देख के भगाने लग जाते हैं हम लोग को। तो हम लोग को तो आइडिया है कैसा कैसा रास्ता है इधर, कैसे कितना स्पीड पे चलना है। तो और लोग को आइडिया नहीं होता है, जो न्यू होते हैं वो लोग। तो आप लोग भी संभल के चलना। एंड मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप हम लोग जैसे चलाएँ। यहाँ का व्यू हमेशा ही सेलिट होता है। देखो यार उधर फॉग फॉग है। आहा फुल पावर लेन क्या लिटती है भाई। ट्रैक के लिए बनी है ये बाइक, एकदम आराम से लीन होता है। टोटल अब्यूजर हमेशा की तरह आगे, मेरे आगे है RC 390। क्या खींचे हैं यार, देखो पूरा खाली। हाँ थोड़ा जल्दी आए हम लोग। भाई पीछे से क्या लग रही Z9 सेक्सी। ओहो रॉकेट आ रहा है ऐसा सुनाई दे रहा है। अभी फुल सिस्टम हुआ है कि नहीं हुआ है? अभी नहीं हुआ है, करना है, करेंगे। और इसका ड्रम का है?
इसका ड्रम इधर पे है, इधर। उधर देखो क्या है, R1 10R। ओ भाई R1। देखो गाइस हम लोग पहुंच चुके डैम के पास एंड अभी हमें आइसक्रीम मिला है। भैया तरफ से तो कभी नहीं मिला। तो कौन खरीद दे रहा है? थ्रोटल अब्यूजर। हाँ थ्रोटल अब्यूजर भाई, इनको कौन नहीं पहचान। न्यू हेलमेट का पार्टी देखो भाई। स्टोरी लगाओ, स्टोरी लड़की से। क्या निकल रहा पेट से? चखना तो ले आया। पहले वाला था कि अरे खैनी ए कैप्टन भैया का गिर गया। अरे नहीं नहीं, कैप्टन भैया का है। गिरा किधर था? उधर था। दिया कौन? सुनील ने भाई, ये किसका हुआ? सुनील का हुआ। नहीं है थोड़ा देर। खैनी कौन खाता है भाई? तो गाइस यहाँ पर है हम लोग पतराटू डैम के पास एंड यहाँ पर अभी लाइनअप लग रहा है। बाइक्स एक बार दिखा देते हैं। बस ड्यूक ही ड्यूक दिखेगा भाई, जहाँ देखो वहाँ ड्यूक, यहाँ ड्यूक, वहाँ ड्यूक, यहाँ ड्यूक, वहाँ ड्यूक, उधर ड्यूक, उधर ड्यूक, खाली ड्यूक ही ड्यूक। KTM भाई सबसे ज़्यादा ड्यूक KTM यहाँ ही रांची में ही मिलेगा भाई। देखो ये लोग भी लगा रहे हैं अपना लाइनअप एंड इधर देखो बाकी सारे लोग एक्शन देखो, और इधर वीडियो बन रहा है 900 डेटोना। तो इधर का व्यू देखो गाइस एंड बच्चे लोग हैं इधर के लोकल। तो देखो यहाँ पर हम लगा दिए हैं बाइक, सुपर बाइक लाइनअप, वीडियो बना रहे हैं। चलो गाइस अब निकला जाए यहाँ से। देखो वंडर पायलट व्हीली होगा क्या? अरे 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 भाई साहब खतरनाक। Z9 का लीन देखो। ओ भाई ओ भाई ओ आज तो पूरा पतरातू गूंजा है भाई। क्या बोल रहा है? लपेटे ले लिया था। बोलते चलो गाड़ी स्टार्ट करो। बोलता है इसको नहीं है, बोलता है इसको उठो, इसने एग्जॉस्ट लगा हुआ है। यही बात है। गाड़ी स्टार्ट कर, बोलता है ये ले नहीं, अब उसका गाड़ी स्टार्ट करो। हाँ एरो लगा हुआ था ना। आगे कुछ प्रॉब्लम नहीं है ना? नहीं पता, अभी तक गया नहीं कोई। अरे नया बाइक, कॉन्ग्रेचुलेशंस, मस्त लग रहा है। अरे पूरा व्हीली पे व्हीली देते जा रहे हैं आप तो जी। उतारने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। चलो गाइस अब निकला जाए। ओ भाई अनीश को देखो, इजी, जाओ जाओ जाओ। ओहो ड्यूक 90 एयरलाइंस, अभी वंडर पायलट का भी चलेगा। क्या ला रहे? अरे नहीं नहीं, हम लोग कहा लिया उधर ही। ड्यूकी बॉय, नंबर बॉय। अच्छा ड्यूकी बॉय है, चेंज कर दे। अरे आपको आदत है ना स्टॉक का, स्टॉक साइलेंसर ही नहीं है इसका। क्या आवाज यही S2 में? सुमित भैया टेस्ट कर रहे हैं, देखो S2 में यही है। टर्बो टर्बो टर्बो। ओ ठीक है, फर्स्ट क्लास। ठीक है भैया, चाबी दो। ठीक है। अच्छा क्या एग्जॉस्ट चेंज कर दे क्या? एग्जॉस्ट चेंज कर। स्टॉक वाला है ही नहीं, क्या करे नहीं है ना। ठीक है। ओ टू लाउड भाई, टू लाउड।
ट्रैक चल रहा था भाई, रोड ही खाली नहीं है तो